दोस्तों वेलकम टू ज्ञानियर। दोस्तों आज हम समझेंगे कि भाई हार्ट के साउंड्स कितने तरह के होते हैं, कैसे बनते हैं, जो आप आला स्टेथोस्कोप यूज़ करते हैं उसको कैसे यूज़ किया जाता है, उसमें कैसे हार्ट के साउंड को पता कर सकते हैं कि इस तरह का साउंड इस बीमारी को बताता है या क्या एबनॉर्मल है क्या नॉर्मल है, इसी चीज़ को समझेंगे। सो देखते रहिए। उससे पहले रिक्वेस्ट है दोस्तों कि बहुत सारे हमारे डॉक्टर्स हैं या स्टूडेंट्स हैं कमेंट करते हैं कि आप झोला छाप डॉक्टर्स को डॉक्टर बना रहे हो। दोस्तों ऐसा नहीं है, ये जो इन्फॉर्मेशन है आपको यूट्यूब पर बहुत सारे इंग्लिश चैनल पे मिल जाएगी। ठीक है, अपन क्या कर रहे हैं कि भाई अपन हिंदी में बता रहे हैं और थोड़ा आसान भाषा में बता रहे हैं। और रही बात कोई भी डॉक्टर बन सकता नहीं बन सकता, देखो ये डॉक्टर बनना, प्रैक्टिस करना कई सालों की मेहनत होती है, बहुत ज़्यादा मेहनत लगती है आदमी की। तो आप यूं ही किसी को बदनाम नहीं कर सकते, किसी के ऊपर बुरा नहीं कह सकते। अगर आप एक डॉक्टर हैं तो भी आपकी हेल्प होगी इस वीडियो से, अगर आप मेडिकल स्टूडेंट हैं तो भी आपकी हेल्प होगी। हाँ, एक आम आदमी के लिए वीडियो नहीं है, क्योंकि चाहे तो देख सकते हैं, जानकारी पर्पज़ के लिए जो है नॉलेज ही बढ़ेगा। सो आप चाहो तो देख सकते हो, अदरवाइज़ प्लीज़ से इस तरह के कमेंट ना करें। इस वीडियो में थोड़ा सा आपको हैवी जानकारी मिल सकती है। और मैं पहले ही क्लियर कर दूं दोस्तों कि मैं ये मान कर चल रहा हूँ कि आपको हार्ट के बारे में पूरा पता है। मैं यहाँ पे एनाटॉमी डिस्कस नहीं करूँगा क्योंकि वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा। हार्ट के 4 चैम्बर होते हैं, एट्रियम वेंट्रिकल्स, उसके वाल्व्स होते हैं, ये आपको पता ही है, मैं मानकर चल रहा हूँ। ठीक है, ट्राइकप्सिड, बाइकप्सिड, माइट्रल वॉल्व्स ये सब होते हैं, ये मैं मान के चल रहा हूँ। अगर नहीं पता तो पहले इनके बारे में आप पता करो। कई सारे वीडियोस मैंने भी बनाए हैं तो उनको आप देख सकते हो, और यूट्यूब पर कई सारे वीडियोस ऑलरेडी हैं। सो ठीक है, यहाँ पे अपन शुरू करते हैं दोस्तों हार्ट साउंड्स। ऑस्कल्टेशंस जो होता है, कोई भी व्यक्ति मरीज हो जब पहली बार आपके पास आता है तो उसको आप चेक करते हैं कि भाई हार्ट में कोई प्रॉब्लम है तो नहीं। तो हार्ट के कुछ पॉइंट्स होते हैं, कहाँ कहाँ पे स्टेथोस्कोप को लगा के किस तरह का आपको साउंड मिलेगा, उसका अलग वीडियो बनेगा। ठीक, साउंड्स के बारे में बताएंगे कि भाई किस तरह का साउंड कैसे बनता है और किस साउंड का क्या मतलब होता है। और ज़रूरत पड़ेगी आपको हेडफोन लगाने की तो प्लीज़ से आप हेडफोन का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। सो यहाँ पे जो हार्ट के साउंड्स होते हैं वो बनते हैं हार्ट के कॉन्ट्रैक्शन और रिलैक्शन के ऊपर, कि भाई हार्ट काम कर रहा है, उसके अंदर जो एक्टिविटी हो रही है उसी की साउंड्स को अपन कैच करते हैं स्टेथोस्कोप से, अपन सुनते हैं। तो यहाँ पे जो भी साउंड्स बनते हैं उनके बनने के कुछ मेथड्स होते हैं कि किन कारणों से साउंड बनते हैं। पहला कारण होता है भाई फ्लो ऑफ ब्लड, कि आपका ब्लड जो हार्ट में बह रहा है उसके द्वारा बनते हैं। दूसरा है भाई कि उसकी जो मसल्स हैं हार्ट की, वो अलग तरह की मसल्स होती हैं, उनके कॉन्ट्रैक्शंस के द्वारा कुछ साउंड्स बनते हैं। कुछ जो वाल्व्स होते हैं उनके बंद होने पे साउंड उत्पन्न होता है। तो 4 तरह के साउंड हैं। ठीक है, 4 तरह के साउंड हैं। थोड़ा सा आप इसको पहले समझ लो, तभी आपको आगे की वीडियो समझ में आएगी, तभी आप साउंड्स को समझ पाओगे। ठीक है, तो 4 तरह के साउंड हैं, S1, S2, S3, S4। तो जो S1 साउंड है दोस्तों, ये होता है दोस्तों एंट्रियो वेंट्रिकुलर जो वाल्व होता है उसके बंद होने पर ये S1 साउंड बनता है। एंट्रियो वेंट्रिकुलर मतलब कि एट्रियम और वेंट्रिकुलर्स के बीच में जो वाल्व्स होते हैं उनको बंद किया जाता है जब हार्ट के द्वारा, तब एक साउंड उत्पन्न होता है जो कि बहुत लॉन्ग होता है, लंबा होता है थोड़ा सा, और लो पिच का होता है, जो कि इंग्लिश की भाषा में इसे लव कहा जाता है। लव के जैसा जो प्रोनाउंसिएशन होता है उस तरह का साउंड आता है, लव। ठीक है, दूसरा होता है S2 जो कि होता है दोस्तों सेमी ल्यूनार वॉल्व्स के बंद होने पर। सेमी ल्यूनार मतलब कि ट्राइकप्सिड्स और बाइकप्सिड्स जो वॉल्व्स होते हैं जब वो बंद होते हैं तो S2 साउंड बनता है, जो बोलते हैं किसे डब की आवाज़ आती है। ठीक है ना, डब, लब डब, लब डब, इस तरह का सुनाई देता है। ठीक है, तीसरा भी होता है लेकिन वो सुनाई नहीं देता। चौथा होता है वो भी सुनाई नहीं देता है। तीसरा जो होता है S3 जो कि रैपिड फिलिंग के द्वारा बनता है, मतलब कि एकदम से जब हार्ट के अंदर ब्लड फिल होता है तब आता है, लेकिन वो सुनाई नहीं देता। ठीक है, और चौथा होता है दोस्तों ये जब ब्लड आता है वेंट्रिकल्स में तब ये भी बनता है, तो ये सुनाई नहीं देते। इनको सुनने के लिए दोस्तों फेनोकार्डियोग्राम का यूज़ करते हैं। ठीक है, फेनोकार्डियोग्राम जो कि एक अलग प्रोसीजर होता है, उसमें ग्राफ्स बनते हैं, उसमें ये साउंड सुनाई देते हैं। आपको स्टेथोस्कोप में सिर्फ 2 साउंड सुनाई देंगे, S1 और S2। एट्रियल मसल्स कॉन्ट्रैक्शंस जब होते हैं तब S4 बनता है, और इससे ये भी पता चलता है कि अगर S4 जब सुनाई देने लगे स्टेथोस्कोप में, वैसा तो सुनाई नहीं देता है, अगर सुनाई देता है तो समझ लो हार्ट में कोई प्रॉब्लम है, हार्ट की कोई बीमारी है। सो खैर, आप चलते हैं साउंड्स के ऊपर कि भाई कितने तरह के साउंड्स होते हैं। नॉर्मल साउंड आप सुनिए, कुछ इस तरह का आपको सुनाई देने को मिलेगा। आपको सिर्फ इसमें लब डब का साउंड सुनाई देगा, ये सुनाई देता है, समझ लो नॉर्मल है बंदा, कोई दिक्कत नहीं है।
उसके बाद दोस्तों बात करेंगे एरोटिक इनसफिशिएंसी साउंड। किस तरह का होता है पहले सुन लो इस तरह का। ये जो एरोटिक इनसफिशिएंसी साउंड है ये बताता है कि भाई आपका जो एरोटिक वॉल्व है वो ठीक से काम नहीं कर रहा है, वो एबनॉर्मलिटी है, पेशेंट को वाल्व्स में कुछ प्रॉब्लम है। उसके बाद आता है दोस्तों कौन सा, एरोटिक स्टेनोसिस। एरोटिक स्टेनोसिस मतलब कि इसमें वाल्व सही से ओपन ही नहीं हो रहा है, जो वाल्व्स होते हैं वो सही से ओपन नहीं हो पा रहा, कुछ इस तरह का साउंड सुनने को मिलता है। उसके बाद है दोस्तों माइट्रल रेग्रेगेशन। इस तरह का साउंड आपको सुनने को मिलेगा पेशेंट के हार्ट से। इसका मतलब होता है कि भाई जो लेफ्ट चेम्बर है और जो लेफ्ट चेम्बर जो होता है उसके बीच में एक वाल्व होता है, वो कम्प्लीटली बंद नहीं हो रहा है। स्टेनोसिस में क्या हो रहा था, वो जो है खुल नहीं रहा था। यहाँ पे माइट्रल रेग्रेगेशन बोल रहे हैं तो ये बंद ही नहीं हो रहा है लेफ्ट चेम्बर वाला वाल्व, ठीक है। उसके बाद आता है दोस्तों माइट्रल स्टेनोसिस। कुछ इस तरह का आपको साउंड सुनने को मिलेगा। माइट्रल वाल्व जो कि ब्लड फ्लो को मेंटेन करता है, कंट्रोल करता है, जो कि एट्रियम से वेंट्रिकल में ब्लड पहुंचाता है। तो यहाँ पर ये सही से काम नहीं कर रहा है, ये भी प्रॉपरली खुल नहीं पा रहा है, कुछ ना कुछ दिक्कत है व्यक्ति को, ठीक है। बहुत सारी बीमारियां होती हैं जब इस तरह का साउंड बन जाता है, वाल्व थोड़ा सा कम काम करते हैं, लेकिन ये समस्या ठीक भी हो जाती है। उसके बाद आता है दोस्तों माइट्रल वाल्व प्रोलैप्स की जो समस्या है बहुत ज़्यादा दिक्कत देती है, व्यक्ति को भर्ती ही करना पड़ता है। इसमें यह कि भाई जो वाल्व है वो ख़राब ही हो जाता है, वाल्व ख़राब हो गया है, काम ही नहीं कर रहा है ढंग से, और ये डेंजरस तो नहीं कह सकते, ठीक हो जाता है, ठीक है, डेंजरस नहीं कह सकते, घबराना नहीं है। अगर इस तरह का आपको माइट्रल वाल्व प्रोलैप्स का साउंड आपको सुनने को मिलता है तो ठीक है। उसके बाद आता दोस्तों वेंट्रिकुलर गैलप्स। ये जो वेंट्रिकुलर गैलप्स जो S3 बोलते हैं जिस बेसिकली, इस तरह का साउंड आपको सुनने को मिलेगा। ये तब आता है दोस्तों साउंड जब ज़्यादा ब्लड वेंट्रिकल्स में आ जाता है, तब ये मतलब कि ब्लड जितना नॉर्मल आ जा रहा है उससे ज़्यादा आ जाता है ब्लड। तो ये भी एक प्रकार की एबनॉर्मलिटी है कि ज़्यादा ब्लड आ रहा है वेंट्रिकल्स के अंदर, तो वेंट्रिकल्स पे दबाव पड़ रहा है, तो इस तरह का ये वेंट्रिकुलर गैलप साउंड बनता है। उसके बाद आता है दोस्तों एट्रियल गैलप साउंड। कुछ इस तरह का होता है। ये जो S3 और S4 जो साउंड है ये सुनाई नहीं देते हैं, जब कोई बीमारी होती है, कोई हार्ट में प्रॉब्लम होती है तभी सुनाई देती है, मैं पहले ही बता चुका हूँ। जैसा कि अपने देखा कि भाई वेंट्रिकुलर गैलप में क्या हो रहा था कि बहुत ज़्यादा मात्रा में ब्लड वेंट्रिकल्स में आ रहा था, तो यही वेंट्रिकल्स के द्वारा प्रेशर लगाया जाता है बहुत ज़्यादा मात्रा में एट्रियम के ऊपर, तो वहाँ पर ये साउंड बनता है जो कि एबनॉर्मल है। आप जब भी पेशेंट को चेक करें तो ये साउंड सुनने के बाद उस पेशेंट को हैंडल ना करें, उसको हायर हॉस्पिटल में भेजा जाए, हायर मेडिकल सुविधा मिलना चाहिए, पेशेंट को आपको टैकल नहीं करना है। दोस्तों यहाँ पे एक चीज़ बता दूँ दोस्तों कि झोला छाप जो वर्ड है बहुत ज़्यादा कंट्रोवर्शियल है और बहुत दिनों से सोच रहा हूँ कि इसके बारे में कुछ बोलूँ मैं। और ज्ञानियर ब्लॉग्स एक चैनल है हमारा दूसरा, उसमें मैं एक वीडियो लेके आऊँगा झोला छाप डॉक्टर्स के ऊपर मेरा क्या विचार है, वो काफ़ी अच्छा लगेगा आपको, ज़रूर से देखिएगा। और आई होप आप समझ गए होंगे, वीडियो को पसंद आया होगा, लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलता हूँ अगले वीडियो में दोस्तों। जय हिंद, वंदे मातरम।